This session is being recorded, and this is Sir Sibur Rahman, your English language and IELTS instructor. And in today's episode, we are going to learn how to ask questions. And what I believe that this is very, very, very important for every participant to learn how to question. Because if you learn this, or if you have this ability to ask questions, you will not sit quiet. You will not let anybody sit quiet. You will always break the ice. And when you appear in IELTS examination, in IELTS speaking, if you understand questions clearly, you will be able to answer. We have got two types of questions, and in your exam, you may also have two types of question: yes or no question, or question with WH words. We can also call this normal question. First, you need whenever a question is asked, you need to analyze the question first. What is being asked? Are you a student or a professional? How will you answer this question? Yes, I am a student. Don't answer like this. Don't answer in a single sentence. Yes, I am a student. I'm studying in ICRA University. I'm a student of business department, and my aim of life is to become a business leader. A question was asked, are you a student? You replied, yes, I am a student, but for getting a better score in IELTS speaking, you have to prolong your answer. You have to add two, three, four sentences. Whether you are asked a normal question, which starts with auxiliary verbs or a verb, are you? Were you? Were you naughty when you were a child? Were you good at cycling when you were a child? Yes, I was good at cycling. Don't answer like this. Yes, I was good at cycling. I had three cycles even, and I used to ride every day, and I used to participate in cycling competition as well, and two times I won the competition and I got first position. Question पूछा गया था, were you good at cycling? आपने जवाब सिर्फ ये नहीं देना, yes, I was good at cycling. Add more sentences. अगर आप सिर्फ yes और no में जवाब देकर रह गए, then you are not actually getting a score in IELTS speaking. So, and if you are a language student and you are simply trying to improve your spoken English, so beta, आपकी spoken और discussion में आपकी teachers करते हैं क्या है? They always come up with a question. They always come up with a question, and if you understand question well, you will be able to answer. तो सबसे पहला question आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, is M आर वॉज वर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस एक्स्ट्रा वर्ड्स, ये कहलाता है. यहां पर देखिए, मेन वर्ब खुद चलकर सबसे पहले आ गया, ये मेन वर्ब है. कभी भी मेन वर्ब शुरू में नहीं आता, लेकिन जब स्टेट वर्ब होता है तो वहां पर ऐसा मुमकिन है, और ये बहुत लिमिटेड बात है. आर यू, वर यू, आर यू गुड एट इंग्लिश? आई अलाउ यू टू एस्क वन क्वेश्चन to me. Sir, are you? Sir, are you? अब इसके बाद आपको एडजेक्टिव लगाना चाहे, सर आर यू मैरिड? यस आई एम. सर वर यू? वर यू, आप आर यू से क्वेश्चन उठा सकते हैं, आपके पास ऑप्शन है. आर यू, आप इज लगा सकते हैं. अब इसके बाद आप योर
सन लगा सकते हैं, योर डॉटर लगा सकते हैं, योर वाइफ लगा सकते हैं, योर मदर लगा सकते हैं, फादर लगा सकते हैं. इज योर सन, इज योर डॉटर, इज योर मदर, इज योर फादर, इज योर ब्रदर, इज योर सिस्टर, राइट? वॉट एवर यू वॉन्ट टू एड. उसके बाद फिर आप इसी तरह से, सर वर यू वेन यू वर, आप आगे एज लगा सकते हैं. सर वर यू गुड एट इंग्लिश वेन यू वर 17 और वेन यू वर 18? यू हैव परमिशन टू आस्क थ्री काइंड ऑफ क्वेश्चन. यस, रेज योर हैंड, आई विल टेक योर नेम, देन कम अप विद अ क्वेश्चन. सर आर यू, इसके लिए आपके जहन में थोड़े से एडजेक्टिव्स होने चाहिए, वो आप अपने जहन में लेकर आए. यस इकरा. अस्सलाम वालेकुम सर, हाउ आर यू? आई एम एब्सोल्युटली फाइन बाय द ग्रेस ऑफ अल्लाह. सर आर यू सिंगर? यस अल्हम्दुलिल्लाह, यस आई एम सिंगल. कितना अच्छा लगता है ना ये जुमला जवाब देते हुए, यस आई एम सिंगल बट अनफॉर्चुनेटली आई एम नॉट बेटा. सर ओके यस. ओके नहीं, जवाब मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था. आपने सवाल पूछा ना, सर आर यू सिंगल, तो आज से 10 साल पहले ये जवाब बड़े हम प्राउड के साथ सर बोलते मैंने सिंगर बोला था, सिंगर। थे. ओके आर यू सिंगर? यस आई, सिंगर ओके यस आई एम ऑल्सो अ सिंगर एंड आई एम ऑल्सो सिंगल, राइट? ओके चलिए. सर ओके यस, नेक्स्ट नूर. अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम. सर आर यू अ गुड लिसनर? आर यू अ गुड लिसनर? यस ऑफ कोर्स आई एम अ गुड लिसनर बिकॉज आई कीप लिसनिंग टू ऑल ऑफ यू एवरी डे इन योर डिस्कशन क्लासेस, इन योर स्पोकन क्लासेस. ओके सर। आप एक और सेंटेंस भी ऐड कर सकती हैं, इज योर सन और वर यू? डॉक्टर मून बारी, यू कैन आस्क अ क्वेश्चन. स्पीकिंग इंग्लिश वेरी वेल? जुमला गलत हो गया, हम स्टेट वर्ब्स के अंदर हैं. आर यू अ गुड स्पीकर? आपको नाउन लगाना ओ या है, एडजेक्टिव लगाना है? ओके सर, आर यू अ गुड स्पीकर? आर यू अ गुड स्पीकर? नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके सर, व्हेन यू आर अ चाइल्ड यू आर अ गुड स्टूडेंट, आर यू अ गुड स्टूडेंट? वर यू अ गुड स्टूडेंट वेन यू वर अ चाइल्ड? वर यू अ गुड ओके सर, स्टूडेंट वेन यू वर अ चाइल्ड? अच्छा है सर, आई वॉज नॉट, थोड़ा सा ये मुश्किल है सर। यस इंशाल्लाह। आ जाएगा. सुने सुने सकीना. जी सर, आर यू अ सेंसिटिव पर्सन? नॉट एट ऑल. वर यू अ रेस्पॉन्सिबल पर्सन इन चाइल्डहुड? Yeah, you can say I was a bit responsible, but after getting married, I'm totally irresponsible in some matters because I leave that responsibility on my wife, that it's your responsibility. Yes, Samra. So my question is that are you good player, cricket player? Are you a good cricket player? I was actually a good cricket player. Now I'm retired. I am a coach now. Yes, Okay, Farzana. sir. Yes, sir. Are you good at English? Are you good at English? I'm learning English these days. Inshallah, I will be good at it. Yes, Mehrunnisa. Are you English instructor? Yes, fortunately I am. Kulsum. Were Were you good you at good English when you were 15? Mehrunnisa?
Were you good at English when you were 15? I was good at English when I was 17. Yes, Okay. good. Were you good at driving when you was in school? Yeah, that's why I was head of monitors when I was in the school. I was in charge. People, all monitors were under me. Yes, Sabah. Yes, sir. Are you a good husband? I think I am, but actually most wives do not live happy. If you give time, if you give money, they will not live happy. They have some other complaints. So then I feel that I am not a good husband, that always complaints are there against me in my wife's inbox. Yes. Okay. Yes, Dr. Vajia. Are you a hard worker? Yes, अल्हम्दुलिल्लाह आई एम. अब ये जो क्वेश्चंस अभी इस वक्त आपके स्क्रीन के ऊपर है, इसी तरह की एक एक्टिविटी आपके पास आ रही है आपकी स्पोकन क्लास के अंदर, वेयर यू विल बी आस्किंग अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस टू योर पार्टिसिपेंट्स, टू योर क्लासमेट्स. आर यू, वर यू, इज योर वाइफ, इज योर डॉटर, इज योर हस्बैंड, इज योर अंकल, एंड सो ऑन. बट दिस इज अ वेरी लिमिटेड एक्टिविटी. पार्टी शुरू होती है यहां से. आप इसका एक जरा स्क्रीनशॉट लीजिएगा. ये नोट्स आपके पास ऑलरेडी मौजूद है. ये मैं भूल गया हूँ कि क्वेश्चंस कैसे क्रिएट करने, लेकिन आप लोग मुझे पता है बहुत आसानी से क्रिएट कर लेंगे. ये असाइनमेंट है रात सोने से पहले, वरना सुबह उठने के बाद इस पर आप अपने क्वेश्चंस ऐड कर दीजिएगा, वरना मेरे लेक्चर को सुन लीजिएगा. जो रिकॉर्डेड आपको मिलेगा उसमें इसके आंसर्स आ जाएंगे. सबसे जो इम्पोर्टेंट फॉर्मेशन अब आपके सामने आ रही है ना, आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू लिसन वेरी वेरी केयरफुली, बिकॉज दिस इज वन ऑफ द फॉर्मेशन विच इज यूज्ड कॉमनली इन आर डेली कॉन्वर्सेशन. वेन एवर यू वॉन्ट टू आस्क क्वेश्चन, यू विल यूज एनी ऑफ द ऑक्सिलरी वर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस मेन वर्ब प्लस एक्स्ट्रोवर्ट्स टेंसेस. टेंसेस के अंदर आप जितने सवाल पूछते हैं, जितने सवाल पूछते हैं, वो इसी फॉर्मेशन पर रहकर पूछते हैं. मॉडल वर्ब्स के अंदर आप जो सवाल पूछते हैं वो इस फॉर्मेशन में रहते हुए पूछते हैं. मैं लाइव एंड एक्सक्लूसिव आपके सामने बहुत सारे क्वेश्चंस लिखूंगा और आपको बहुत सारे क्वेश्चंस का एक असाइनमेंट भी दूंगा, जो आपको क्वेश्चंस को रीड करना है और उसकी मीनिंग्स को अंडरस्टैंड करना है. सबसे पहले आपकी जिंदगी में आता है डू और डज. डू यू, अब आपसे कहा जाए कि भाई क्वेश्चन पूछिए, डू यू स्पीक इंग्लिश, तो आप लोग लाइन लगा देंगे. मैं चैट्स ऑन कर दिए मैंने, मैं आप लोगों के क्वेश्चंस चैट में पढ़ सकता हूँ. डू यू स्पीक इंग्लिश, ये बहुत बोलना बहुत है आज, लिखना भी बहुत है. आप जो है, डू यू स्पीक इंग्लिश सर? डू यू सर? डू यू क्वेश्चन चाहिए, जवाब नहीं. डू यू प्ले हॉकी? वेरी गुड उरुसा. डू यू नो हाउ टू कुक? वेरी गुड. डू यू हैव अ कार? डू यू गेट एंग्री इजिली? नो आई डोंट. Do you sleep late at night? I get irritated. I don't get angry. I get irritated with one repeated questions when people ask me on WhatsApp, is this course free? I get irritated. कुछ फ्री मिलता है हमारे मुल्क में जिल्लत के अलावा? Do you know how to play cricket? Do you drive a car? Do you speak English? Do you get angry? Do you like sports? Do you own a business? Do you go to gym? Does she play? Do you pe chal rahe hain? Do you like meat? Do you know the course of SKH? Do you go there? Do you like mango? Do you have some pets? Do you
Do you know about her? Do you know me? Do you like barbecue? Do you read newspaper? Do you like to travel? Do you have a job? Do you know about me? Do you know about my family? अच्छा देखिए, मैं आपका एक ऑप्शन ऑन कर रहा हूँ तो आपको मजा आएगा, आप दूसरों के क्वेश्चंस चीजों को रीड भी कर सकेंगे. देखें आपके पास क्या, आप दूसरों के, अच्छा आप सेलेक्ट कीजिएगा, सेलेक्ट आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा जब आप चैट में लिखें, तो डायरेक्ट मैसेज ना सेलेक्ट करें, एवरीवन सेलेक्ट कर लें, तो आप आपका क्वेश्चन पूरी पब्लिक पढ़ सकती है. डू यू अब आपको सबके क्वेश्चन नजर आना शुरू हो गए. डू यू ईट पिज्जा, यस और नो लिखकर भेज दीजिएगा. डू यू लाइक टू रीड बुक्स? डू यू गेट एग्जॉस्टेड? डू यू स्पीक वेल? डू यू, बस सही है, मिल गई, चार शहादतें आ गई. डू यू लव बिरयानी? वेरी गुड. डू यू हैव फोन? डू यू गो टू ऑफिस डेली? 7 days a week. डू यू स्पीक जर्मन लैंग्वेज? डू यू ओन पैट्स? डू यू गिव मी सम कॉइन्स? ये होगा फिर, कैन यू गिव मी सम कॉइन्स, क्या आप मुझे कुछ सिक्के दे सकते हैं? डू यू सिंग अ सॉन्ग? डू यू टॉक विद मी ऑल टाइम? Do you like her? Yes, I do. Do you know how to operate this machine? Do you ask me questions? Do you know French language? Do you? चले अब डज आ जाए. डज, अब डज के बाद आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है. डज अली, डज योर ब्रदर, डज योर वाइफ, डज योर अंकल, डज योर फादर, डज योर सन, डज अली कुक वेल, डज शी प्ले क्रिकेट? सब लोग पढ़ते भी रहे, आपको पढ़ने को मिल रहा है तो आपकी जबान और दिमाग चलता रहेगा. डज सारा अंडरस्टैंड? डज शी टीच एट SKH? डज योर डॉटर नो हाउ टू कुक? डज शी स्पीक फ्रेंच? डज योर पेरेंट्स, नहीं होगा, डू योर पेरेंट्स होगा, क्योंकि पेरेंट्स बहुत सारे हैं ना, दो होते हैं ना बेटा. डज दाउद गो टू जिम? डज शी ईट लंच? डज शी हैव इट? डज इट रेन? डू यू डज ही स्पेशल फॉर अस? नहीं, इज ही स्पेशल फॉर अस होता है ना बेटा. डज अली स्पीक उर्दू? Does she know how to drive? Does he speak English? Does he play football? Does she give me a surprise? Does Maya cheat? Does Ayat beautiful girl? नहीं, जुमला गलत हो गया. Does your sister go to saloon? आपको वर्ब भी लगाना है ना, डज के बाद वर्ब लगेगा. डज शी गो? डज शी डज योर ड्राइवर गेट सैलरी? या एवरी मंथ, ऑन एवरी ट्रिप माई ड्राइवर गेट्स सैलरी? डज ही प्ले? डज ही टीच? डज शी कुक? वेरी गुड. आगे बात समझ, डू और डज से क्वेश्चन बनना शुरू हो गए. नहीं, डज ही अ बेस्ट टीचर? नहीं होगा. इज ही अ बेस्ट टीचर? इज ही अ डज ही स्कोल्ड? डज ही वॉच टीवी? डज योर हस्बैंड, डज योर वाइफ बाय अ न्यू सेलफोन फॉर यू? डज शी प्ले गिटार? डज शी ही गो टू ऑफिस? डज शी अटेंड हर क्लास? वेरी गुड. अब आ जाए डिड यू, अब पास्ट की बात करते हैं, पास्ट की बात करेंगे लाइव एंड एक्सक्लूसिव. आप बहुत सारे क्वेश्चंस को रीड कर सकते हैं, जूम के ऊपर क्लासेस लेने का फायदा ये होता है दैट यू हैव एन इंटरेक्टिव क्लास. अब जरूरी नहीं है कि आप माइक्स के अंदर ही बोले, आप लिख रहे हैं, आपका दिमाग चलना चाहिए बस. डिड यू गो टू स्कूल यस्टरडे? डिड यू कॉल मी यस्टरडे? डिड यू कॉल मी यस्टरडे? आप लगाना चाहें पास्ट के लिए यस्टरडे लगा लीजिए, वरना डिड यू कॉल मी? Did you hear me? Did you receive? Did you go to Lahore? Did you solve? Did you have some rest? Did you go to school yesterday? Did you bake pizza? Did you watch movie? Did you go? Did you? Did you join SKH होगा ना? Did you write article yesterday? Did you teach us? Did you receive parcel? Did you know me? Did they want to have some? Did you conduct your class yesterday? Did you buy a book? Did you receive the parcel? Did you receive my parcel? Did you sleep on time? Did you send money? Did you hang out? Did power work properly at your house? Did you hear the song? Did you listen the song? Not hear. There's a difference between listen and hear. Did you receive parcel? Did you prepare for exam? Did you have picnic? Did Ali eat Ogana Shagupta? First form lagegi. Did you listen the song? Did you pick her from school? Did she cook meal yesterday? Did they know you? Did you have a good time? Did you work hard? Did you have a good collection of Islamic book? Did he take shower? Did he send assignments to me?
Did you send assignments to me? Did you pick? Did you bake? Did he go? Did you play? Did solar system work during high temperature? Did you do exercise? Did you have a good time with your family last week? Did you cook? Did she call? That's very good. आ गई बात समझ? अच्छा, कीप राइटिंग. नाउ अब हम शिफ्ट हो रहे हैं आर यू. आर यू, अच्छा मुझे अभी देखिए, आर यू अब प्लस वर्ब आई. आर यू लर्निंग इंग्लिश? आर यू लर्निंग इंग्लिश? कोई मेरे साथ इस वक्त एक्टिवली इन्वॉल्व है जो माइक में बोल बोल भी सकता है और चैट्स को देख भी सकता है? यस अरीबा, आपको ऐसा मुमकिन है कि आप चैट्स भी देख सकें और माइक में बोल भी सकें? सर आई ट्राई इंशाल्लाह. चले आर यू. अच्छा, अब आर यू के बाद वर्ब आई एन जी करना है. बहुत तेजी से चैट्स आ रही हैं, बहुत आपकी जबान बहुत चलेगी जैसे मेरी चल रही थी ना, तो मैं चाहता हूँ ये भी, ये पार्टिसिपेशन भी स्टूडेंट्स को हो जाए. आर यू, मैं सिर्फ गलतियां फोकस ओके सर श्योर. रीड. ओके आर यू देयर, आर यू हैप्पी, आर यू सिंगिंग, आर यू नहीं, जो नॉनसेंस, चैट आर यू प्लेइंग चैट्स क्रिकेट. चैट्स में देखे ना, चैट्स आ रही हैं. आर यू डूइंग द वर्क? आप चैट्स में पढ़े, खुद से ना पढ़े. आर यू डूइंग? यस सर आई एम रीडिंग ऑन चैट्स. अच्छा, मेरे पास जो आ रही है वो. चले चले, आर यू गोइंग टू लाहौर? ओके आर यू कुकिंग अ मील, आर यू डूइंग द डिशेस, आर यू लुकिंग हर स्टार, आर यू प्लेइंग वॉल, आर यू मेकिंग पिज्जा, आर यू गोइंग देयर, आर यू मेकिंग बिरयानी, आर यू एंजॉयिंग वेदर, आर यू इंटरेस्टेड टू गो आउट, आर यू रीडिंग चैट्स, आर यू स्लीपिंग, Are you doing cleaning? Are you listening music? Are you taking medicines? Are you seeing pictures? Are you sending email? Are we going for a trip? Are you riding? Are you playing a cricket? Are you sleeping? Are you reading right now? Are you sorry so fast? यस, Are you दैट्स वेरी गुड अरीबा. वह यही तो चाहते हैं, फास्ट फास्ट इंग्लिश आप लोग बोल रहे हैं. यस अबा, स्टार्ट रीडिंग चैट्स, कीप राइटिंग, डोंट लेट सबा विन. Are you cooking the food? आर यू? Are you listening? Are you cooking the food? Are you listening to music? Are you taking class? Are you beating her? Are you wearing clothes? Are you happy? Are you making noise? Are you going for a walk? Are you dancing? Are you writing? Are you hardworking? Are you writing something? Are you sad? Are you running fast? Are you preparing for CSS? Are you reading chats? Are you playing? Are you listening me? Are you washing the clothes? Are you wearing brands? Are you playing a game? Are you serious? Are you reading novel? Are you reading my text? Are we having English class? Are you leaving for London? Are you eating? Are you capturing photos? Are you cleaning your house? Are you eating my pizza? Are you changing the room setting? Are you getting ready for shopping? Are you flying? Are you going to airport? Are you gonna meet me next week? Are you making trolley? Are you learning English? Are you hearing my voice? Are you submitting my visa paper? Are you going? Are you doing yoga? Are you going to wedding? Are you administering medicine? Are you getting engaged? Are you getting my point? Are you mopping? Are you making biryani? Are you listening to patients? Are you preparing meal tonight? Are you typing behalf of me? Are you injured? Are you getting married? Are you leaving this house? Are you getting the lecture? Are you singing a song? Are you good at English? Are you cooking biryani? Are you ignoring me? Are you packing for the trip? Are you getting late? Are you assisting to surgeon? Are Thank you you very criticize much. people? Are you laughing? Thank you very much, Saba. You hit the bull's eye. Yes, next, Putsia, are you ready? अच्छा, अब आप चेंज कर रहे हैं चैटिंग के अंदर. अब आप लोग लिख रहे हैं इज ही इज शी. इज ही इज शी प्लस वर्ब आई एन जी. इज ही इज शी. इज ही इज शी. कुत्सी, आर यू रेडी? यस सर यस सर चले देखते हैं कुर्सियां ज्यादा तेज बोलती है या आप लोग ज्यादा तेज लिखते हैं. इज ही और इज शी? Is he doing good? Is she dancing? Is he reading? Is he making food? Is he getting bored? Is he playing football? Is he listening?
Is he sleeping? Is she going to play? Is she pretty? Is she resigning? Is she doing workout? Is she watching? Is she cooking? Is she swimming? Is she going? Is she watching you? Is she leaving? Is she ignoring you? Is she he's sleeping? Is she making faces? Is she making faces? Is she using mobile? Is she singing? Is he still speaking bad? Is he all right? Is he cycling? Is he cooking pasta? Is she skating? Is she a businessman? Is he going to for office? Is he reciting Quran? Is he going? Is she fine? Is he a driver? Is she doing well with mother? Is she talking? Is taking a sketch class? Is she doing well? Is she cooking? Is talking taking Quran classes? Is she going to bazaar? Is he writing an essay? Is he feeling good? Is she swabbed? Is she talking? Is she going to shopping for her husband? Is she washing clothes? Is she her mother? Is he understand? Is he going to modern area? थैंक यू वेरी मच, दैट्स वेरी गुड. अच्छा, इज ही और इस टी में यहाँ पर हमें वर्ब आईएनजी लगाने. अब किसी ने लिखा इज ही अ नर्स, तो हम लोग अभी ऑक्सिलरी वर्ब्स के एतबार से इज एमआर को इस्तेमाल कर रहे हैं. ठीक है, ओके. नेक्स्ट, वर यू नौशीन, आर यू रेडी? एवरीबडी इज डाइंग टू स्पीक इन दिस सेशन. यस यस सर. ओके, यस. वर यू आप उसको रीड करेंगे, ठीक है ना? वर यू प्लस वर्ब आई एन जी. वर यू वर यू टीचिंग इंग्लिश? वर यू स्टडिंग? वर यू गो देयर? वर यू कुकिंग? वर यू गुड स्पीक इंग्लिश? वर यू राइटिंग स्टोरी? वर यू कुकिंग? वर यू स्टॉर्मिंग? वर यू स्टडिंग? वर यू teaching? Were you cooking biryani? Were you playing? Were you drinking? Were you going to market? Were you going to her house? Were you stitching? Were you waiting for her? Were you driving fast? Were you using cell phone? Were you sleeping with your mother? Were you listening story? Were you learning speaking? Were you stitching? Were you reading riding a horse? Were you listening song? Were you done? Were you waiting? Were you ignoring my call? Were you meeting them? Were you going to restaurant? Was she? Were you drinking water? Were you dancing? Were you going to the market? Were you going for picnic? Were you enjoying the game? Were you trying hard? Were you painting? Were you ignoring me? Were you thinking? Were you seeing a beautiful sight? Were you sipping? Were you amazing? Were you singing? Were you improving English? Were you enjoying with kids? Were you sleeping? Were you writing a paragraph? Were you getting bored? Were you going to hotel? Were you love planning? Were you making assignment? Were she busy now? Was she busy now? Thank you very much, Nausheen. That was great listening to you. Yes, Samra. Are you ready? Achha, ab aap log likhenge was Ali, was he, was she. Was Ali, was he, was she plus verb ing. Was he, was she, was he, was she. Very good, Sabah. Was he sleeping? Yes. Samra, ready. Sir, okay. Were you going to hospital yesterday? Was Ali getting the thing? Was she shouting? Was she washing the clothes? Was she Ahmed enjoying the weather? Was she washing? Was he yelling? Was she in journey? Was I making lunch? Was he going hospital? Was she cooking? Was Ali singing? Was he criticizing you? Was he making noise? Was he going to trip? Was he singing? Was he shouting? Was he feeling well? Was he waiting for them? Was she hungry? Was she eating? Was he organizing his cupboard? Was he trying to be smart? Was I writing in a chatbot? Was Ali reading? Was she going to school? Was he dancing? Was she decluttering? Was he dancing? Was he doing yoga? Was he driving? Was he trying best? Was she loves? Was she shouting? Was he reading? Was he baking cake? Was he going to supermarket? Was he driving? Was she playing new seats? Was she pretending to be kind? Was she running? Was he taking medicine? Was she doing exercise? Was he writing? Was he taking class? Was he making a call? Was he driving fast? Was she cooking food? Was he ringing bell?
Was he singing? Was he arranging an event? Was he? That's very good. You were like a bullet. I couldn't stop you. That's very good. Have you, audience, have you understood my lecture? Have you understood my lecture? क्या आपको मेरा लेक्चर समझ आ गया? Have you understood my lecture? Have you understood my lecture? बहुत कॉमन क्वेश्चन है. प्रेजेंट परफेक्ट में हम इस तरह की क्वेश्चंस करते हैं. यस सिद्रा, आर यू रेडी? हैव यू? स्टार्ट रीडिंग योर चैट्स. हैव यू? ऑडियंस बी क्विक. हैव यू? Have you prepared lunch? Have you taken my class? Have you done homework? Have you eaten food? Have you asked? Have you pleased anyone? Have you enjoyed the lecture? Have you worked hard? Have you got my point? Have you done your classwork? Have you done medicine? Have you had meal? Have you taken rest? Have you dinner? Have you pleasant? Have you completed the task? Have you eaten your lunch? Have you eat food? Have you listened to me? Have you listened to the lecture? Have you cleaned the room? Have you fed up of being humiliated? Have you started a business journey? Have you heard anything? Have you satisfied? Have you met our teacher? Have you had lunch? Have you listened to me? Have you reading books? Have you had taken the BP? Have you bullied me? Have you had a chat with your friend? Have you keep quiet? Have you taken your medicine? Have you gone? Have you had extra pencil? Have you spelled this? Have you spoken English? Have you had a good conversation with her? Have you gone to school? Have you prepared your presentation? Have you had chat with me? Have you attended the class? Have you quit your job? Have you heard anything? Have you taken back? Have you wrote a letter? Have you done your work? Have you good at English? Have you done to the university? Have you split it on her? Have you? That's very good, Sidra. You were also a bullet. Achha, ab aap dekhe, audience, thank you very much. That's very good. Ab aap logon ko ek assignment mil raha hai. Is assignment par aapko bolna hai. Aapke paas do hai. आपके पास डज है, आपके पास डिड है, आपके पास इज है, आपके पास वॉज भी है, आपके पास एम है, आपके पास आर है, ठीक है, वॉज वर्ब भी है. उसके बाद आपके पास, आपकी जिंदगी में हैव आ जाएगा. अब हैव के साथ अब आप चाहे तो उसको प्रेजेंट परफेक्ट में ले जाए, चाहे प्रेजेंट परफेक्ट प्रोग्रेसिव में ले जाए. हैव यू बीन लर्निंग इंग्लिश फॉर अ लॉन्ग टाइम? जब आप नॉर्मल क्वेश्चंस पूछते हैं तो आप इन ऑक्सिलरी वर्ब्स का इस्तेमाल करते हैं. मैंने जो अगर मैं बात करूं पास्ट परफेक्ट की, तो उसके क्वेश्चंस इतने कॉमन हमारी जिंदगी में नहीं है, तो उसको मैंने इग्नोर कर दिया. 1 2 3 4 5 6 7 8, इन 8 डू यू, अगर आपको एक रैंडम कह दिया जाए अभी, जैसे आप हैंड रेज करेंगे मेरे साथ, यही एक्टिविटी आप फॉलो करेंगे अपनी स्पोकन क्लास के अंदर, आपकी टीचर आपको असाइनमेंट देगी. ओके, नाउ एस्क क्वेश्चंस. एक स्टूडेंट सामने हॉट सीट के ऊपर बिठा दिया जाएगा, जैसे फॉर एग्जांपल हमने बिठा दिया, हैंड रेस करेंगे तो मैं बिठा दूंगा आपको हॉट सीट के ऊपर बिठा दिया, और हॉट सीट के ऊपर बिठाने के बाद हमने बिठा दिया सैयदा यसारत को, हमने हॉट सीट पर बिठा दिया. Are you ready? Please sit on the hot seat. Yes, ma'am. Yes, sir. अच्छा, अब आप hot seat पे बैठेंगे. अब पूरी आवाम आपसे questions करने जा रही है. कोई आपसे सवाल करेगा do you, कोई आपसे सवाल करेगा did you, कोई आपसे सवाल करेगा are you, and you have to answer as quick as possible. तो जो हॉट सीट के ऊपर है वो सिंपल, जितना शॉर्ट आंसर आप दे सकती हो आप दीजिएगा, बिकॉज आई वॉन्ट पीपल टू आस्क क्वेश्चंस एज क्विक एज पॉसिबल, राइट? सो आर यू रेडी? यस सारथ, आर यू रेडी? यस सर, यस सर. Okay, now I will take names, and as I take name, you students will come up with a question. This is an activity which you have to follow in your spoken class. Kariba. Do you feel anxious? Yes, I feel anxious. Sakina. Are you a student? Yes, I'm a student.
अच्छा मैं नाम भी नहीं लूंगा, आपके पास सिर्फ एक नोटिफिकेशन आएगा, जैसे नोटिफिकेशन आएगा समझ ले आपकी टर्न आ गई। एक नोटिफिकेशन आ गया, महनाज आप सो रही हैं। Was you a party person or a couch potato? I'm a party person. Have you done with your lunch? No, I haven't. Did you prepare the food? No, I didn't prepare it. Sundas, who are you waiting for? Are you here? Yes, I'm here. Have you completed your assignment? Yes, I've completed my assignment. Are you good at writing? Were you naughty when you were in school? No, I wasn't naughty at school. Did you complete your work? Yes, I completed my work. Do you speak Turkish? No, I don't speak Turkish. Are you afraid of cockroaches? No, I'm not afraid of them. Are you good at writing? Yes, I'm good at writing. Do you draw something? Yes, I draw. I'm good at drawing. Does your brother pick you up? Yes, he often picks me up. Is your brother driver? No. Any dramas? No, I do not watch Pakistani dramas. Are you happy? No, she is not happy. So that's very good. So this is an activity which you have to follow in your spoken class. I have just made you practice so you can understand what you have to do in your spoken class, right? Okay, अब हम जा रहे हैं, बहुत सारे questions आपके पास हैं. एक assignment note कीजिएगा. आप जब अपने notes खोलेंगे तो उसमें आपको ये बहुत सारे questions मिलेंगे. मेरी ये ख्वाहिश है जो हमेशा होती है, मैं ये ख्वाहिश आपके ऊपर भी कहना चाहिए, ये ख्वाहिश आपके ऊपर भी मैंने implement कर दी. I want you to record a voice note of with 25 sentences like this. Do you speak English? Kya tum English bolte ho? Does Ali cook well? Kya Ali acha khana banata hai? Are you learning English? Kya tum English seekh rahe ho? Mujhe sentence bhi chahiye. और उस सेंटेंस की उर्दू भी चाहिए. आपके नोट्स में तकरीबन आपको 100+ सेंटेंसेस मिलेंगे. तो आई वॉन्ट यू टू ट्रांसलेट फॉर मी, पहले इंग्लिश का सेंटेंस फिर उसकी उर्दू. तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनकी ये बहुत बड़ी हेल्प हो जाएगी. ठीक है. अच्छा, उसके बाद हमारे पास मॉडल वर्ब्स आ रहे हैं. मॉडल वर्ब्स के अंदर क्वेश्चंस बहुत ही हम लोगों ने कम बनाए हैं जिंदगी में. तो अब सबसे पहले आपके पास आ रहा है मस्ट आई वेयर टाई. मस्ट आई वेयर टाई का मतलब है क्या मुझे लाजमन टाई पहननी चाहिए. Mustn't I go without mask? क्या मुझे बगैर मास्क के बाहर नहीं जाना चाहिए? क्या मुझे क्लास लेनी चाहिए? Ought I to take an extra class? सर ये पहली दफा सुना हमने, ये इसका जुड़वा भाई है. Should I take an extra class? Should I take an extra class? Should I invite Sarah? Oughtn't I to go बराबर है किसके? Shouldn't I go? Oughtn't पहली दफा सुना है हम लोगों ने. Oughtn't का मतलब वही होता है जो shouldn't का होता है, सेम मीनिंग्स हैं लेकिन शुडेंट का इस्तेमाल ज्यादा करते हैं हम लोग. शुडेंट आई गो, क्या मुझे नहीं जाना चाहिए. चले, शैल वी मूव फॉर ऑफर एंड सजेशंस. शुड अली सी डॉक्टर, क्या अली को डॉक्टर के पास जाना चाहिए. शुड आई गो टू मार्केट, क्या मुझे मार्केट जाना चाहिए. शुड आई इनवाइट सारा, क्या मुझे सारा को दावत देनी चाहिए. शुड आई टेक एन एक्स्ट्रा क्लास, क्या मुझे एक्स्ट्रा क्लास लेनी चाहिए. शुड सारा प्रिपेयर डिनर. शुड सरसीव टेक रेस्ट. शुडेंट आई स्टे हियर, क्या मुझे यहाँ नहीं रुकना चाहिए. फिर आपकी जिंदगी में आते हैं विल. विल यू बी स्लीपिंग टुमारो एट दिस टाइम, क्या तुम कल इस वक्त सो रहे होगे. विल यू कम टुमारो, क्या तुम कल आओगे. अब आपके जहन में ये बात आ रही होगी, सर आपने शुड से तो क्वेश्चन बना दिया,
मैंने मस से भी बना दिया, मैंने विल से भी बना दिया, मैंने शेल से भी बना दिया। आप कैन से भी बना सकते हैं, आप कुड से भी बना सकते हैं, आप मे से भी बना सकते हैं, आप माइट से भी बना सकते हैं। और जब आप इस तरह के क्वेश्चंस बनाते हैं तो आइए देखते क्या होता है, गौर से देखिएगा। जब आप किसी से कोई इजाजत लेते हैं तो आप मे आए, कुड आए, कैन आए। आप मुझसे कोई इजाजत लेना चाहें तो आप चैट में बिल्कुल ले सकते हैं, सर मे आए, सर मे आए, आपकी चैट्स पूरी दुनिया पढ़ सकती है। मे आए, मे आए, सर मे आए, मे आए, मे आई आस्क अ क्वेश्चन सर। मे इज अ फॉर्मल, आप किसी बड़े से बात करें या किसी का डेजिग्नेशन आपसे, मे आई स्पीक सर, मे आई से समथिंग। और जब आप किसी अजनबी से बात करते हैं, अजनबियों से भी हम इनफॉर्मल नहीं होते ना, जब हम किसी अजनबी से बात करते हैं वहां पर भी हम क्या इस्तेमाल करते हैं, मे, कुड आए, मे आई भी लगा सकते हैं, लेकिन कुड पोलाइट भी है, मुस्कुराते हुए, कुड आई सिट हियर, क्या मैं यहाँ बैठ सकती हूँ, श्योर यू मे। अच्छा मैं ये नहीं कह सकता यस यू कुड, आप ये नहीं कह सकते यस यू कुड ना, आप ये भी नहीं कह सकते नो यू कुडेंट। कुड कैन बी यूज इन क्वेश्चन। अच्छा मे यू नहीं है, मैं देखो मैं मे आए पढ़ा रहा हूँ, ये मे यू कहाँ से लगकर आ गया, मे आए, आप इजाजत मांगे, मे आए टेक योर पेन, मे आए, अच्छा टेक की जगह पर आप लगाए मे आए बोरो, मे आए बोरो। मैं दोबारा शेयर कर देता हूँ, मे आए, मे आए, मे आए, आप सही है, मे आए, मे आई से समथिंग, मे आई राइट एन एसे, मे आई इंटरप्ट, मे आई हैव योर अटेंशन प्लीज, कुड आई, मे आई बोरो योर बुक। हाँ ये ज्यादा अच्छा है, आप बोरो का वर्ड लिखाए, मे आई बोरो योर बुक। कुड आई मेक यू अ फ्रेंड, कुड आई, आप इजाजत मांग रही है, कुड आई, क्या मे आई बिकम योर फ्रेंड, मे आई सेंड यू अ फ्रेंड रिक्वेस्ट, आई ऑलरेडी हैव 5,000 फ्रेंड्स इन ऑन माई फेसबुक अकाउंट, इफ यू वॉन्ट टू सेंड यू कैन। मे आई, मे आई, मे आई, मे आई, कुड आई, कैन आई। मे और कुड में डिफरेंस मैंने बता दिया, कुड अजनबियों के लिए इस्तेमाल कर लें, फॉर्मल है, कैन आप फ्रेंडली लैंग्वेज दोस्तों के साथ, यार क्या मैं तेरा मोबाइल देख सकता हूँ, कैन आई सी योर सेल फोन, बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अच्छा उसके बाद देखें, अब ये जो है वुड यू माइंड प्लस इफ आई, अब आप कहेंगे पास्ट सिंपल तो पास्ट ही बात कर रहा है, अब आप कहेंगे पास्ट सिंपल तो पास्ट की बात कर रहा है, जी नहीं, पास्ट सिंपल पास्ट की बात यहां पर नहीं कर रहा, यहां पर पास्ट सिंपल प्रेजेंट और फ्यूचर की बात कर रहा है। वुड यू माइंड इफ आई, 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 सर अगर आपको बुरा लगे तो मैं आपको मैसेज कर दूं, पूरी दुनिया करती है, आप भी कर देंगे तो हमें क्या फर्क पड़ेगा, वैसे भी 5 सेलफोन्स रखे हुए, 5 सेलफोन्स के तकरीबन 500 मैसेजेस हैं, इसको पढ़ने के लिए भी टाइम चाहिए। सर वुड यू माइंड इफ आई कॉल्ड यू, सर मे आई कॉल यू, वुड यू माइंड इफ आई कॉल्ड, हिफ्जा ईडी लगेगा, वुड यू माइंड इफ आई, मे अल्लाह गिव यू स्पीडी रिकवरी, ये वाला मे नहीं है, ये वो तो आपने दुआ दे दी हमें, आमीन। मे आई टेक योर मोबाइल, मे आई टेक योर मोबाइल, क्या मैं आपका मोबाइल ले सकती हूँ, बिल्कुल भी नहीं, हाथ भी मत लगाना। वुड यू माइंड इफ आई लेफ्ट द क्लास, वेरी गुड, वुड यू माइंड इफ आई पेड योर बिल प्लीज, प्लीज यू पे माई इलेक्ट्रिसिटी बिल अपकमिंग वन, राइट, आई विल बी ग्लैड। वुड यू माइंड इफ आई सेड समथिंग, आपको बुरा नहीं लगे तो, अगर मैं, अगर आपको बुरा तो नहीं लगा अगर मैं कुछ कहूँ, मजिया से की जगह सेड लगाना है, डॉक्टर मूनबारी टेकन की जगह टुक लगाना है, वुड यू माइंड इफ आई टुक योर क्लास एवरी डे, वुड यू माइंड इफ आई कहाँ चला गया सबा, मे आई विजिट म्यूजियम विद यू, मे आई बाय विजिट के एफ सी और मैकडोनल्ड म्यूजियम में क्या रखा है बेटा, मे आई बाय अ न्यू सूट फॉर यू एनी टाइम बेटा, वुड यू माइंड इफ आई आस्क, समराज आस्क के अंदर ईडी लगाई है, वुड यू माइंड इफ आई आस्क यू अ पर्सनल क्वेश्चन, मे आई सेंड यू माई वर्क, वुड यू माइंड इफ आई डिड, नहीं वुड यू माइंड इफ आई डिड नॉट, कहाँ से आ गया भाई, मे आई, मे आई, मे आई, मे आई आस्क अ फेवर, वुड यू रेक्टिफाई मी,
वुड यू रेक्टर, ये कहाँ से आ गया भाई? वुड यू माइंड इफ आई इकरा, वुड यू माइंड इफ आई वेंट टू स्कूल, वुड यू माइंड इफ आई हैड, अरिबा वुड यू माइंड इफ आई हैड, पास सिंपल लगाना है. वुड यू माइंड इफ आई टुक अ नोटबुक, मे आई डिस्कस, वुड यू मे आई डिस्कस सम इशू विद यू, वुड यू माइंड इफ आई टॉक टू हर, वुड यू माइंड इफ आई इफ यू गिव, वुड यू माइंड इफ आई है बेटा, इफ आएगी पूरा फिक्स है, इसको चेंज नहीं करना. वुड यू माइंड इफ आई, वुड यू माइंड इफ आई, कॉपी कर लो पेस्ट मारते रहो. वुड यू माइंड इफ आई गो नहीं होगा, यूसरा वेंट होगा. वुड यू माइंड इफ आई वेंट टू योर ऑफिस विद यू, मीन्स मे आई गो टू योर ऑफिस विद यू. वुड यू माइंड इफ आई स्पोक इंग्लिश, मे आई आस्क सम क्वेश्चंस अबाउट योर पर्सनैलिटी. वुड यू माइंड इफ आई बोरोड, वुड यू माइंड, अगर आपको बुरा लगे तो मैं जा सकती हूँ. यस वेंट होगा बेटा. वुड यू माइंड इफ आई वॉच मूवी, मतलब मे आई वॉच मूवी, वुड यू माइंड इफ आई वॉच मूवी, एक ही बात है ना, बस वो पोलाइट है हंसते मुस्कुराते हुए. वुड यू माइंड इफ आई लेफ्ट द क्लास, आपको बुरा ना लगे तो मैं क्लास छोड़ के चली जाऊं. बेटा लोग आते अपनी मर्जी से, जाते अपनी मर्जी से, जूम के ऊपर ये बड़ा मसला है. चले अगर हम रोक सकते तो हम आपको रोक लेते, काश कि हम आपको रोक सकते. अब आ जाइए, अब आप, वुड यू माइंड इफ आई टुक द पिक्चर, आपको बुरा लगे तो मैं तस्वीर ले लूं, और प्लीज मेरी बेगम को बुरा लग सकता है, आई रियली डोंट माइंड. अब आ जाए, अब आप दरख्वास्त कर रहे हैं, दरख्वास्त दरख्वास्त, जरा समझ ले पहले बात को. वुड विल यू, वुड यू कुड यू कैन यू, वुड यू विल यू कुड यू कैन यू, विल यू वुड यू कुड यू कैन यू, कोई सा भी जुमला इस्तेमाल कर लो सारा को बुलाने के लिए. भाई साहब जरा आप सारा को बुलाएंगे, आप कौन? मैं उसका भाई, उसका तो कोई भाई नहीं है भाई, चचेदाद भाई, चचेदाद. वुड विल यू वुड यू कुड यू कैन यू, जैसे भी आप दरख्वास्त कर लें, और वरना ये वाला वुड यू माइंड, यहां पर देखो आप इफ नहीं आ रहा है, वुड यू माइंड कॉलिंग सारा, ये 5 सेंटेंसेस है, चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लो और अपने पास नोटबुक में नोट कर लेना. विल यू वुड यू कुड यू कैन यू वुड यू माइंड प्लस वर्ब आई एन जी. आपको बुरा तो नहीं लगेगा अगर मैं, आप सारा को बुला दें, आपको बुरा तो नहीं लगेगा, सारा को तो बुला दें. वुड यू माइंड कॉलिंग सारा, आपको बुरा ना लगे तो जरा एक ग्लास पानी तो ला दें. विल यू फैच मी अ ग्लास ऑफ वाटर, वुड यू फैच मी अ ग्लास ऑफ वाटर, कुड यू फैच मी अ ग्लास ऑफ वाटर, कैन यू फैच मी अ ग्लास ऑफ वाटर, वुड यू माइंड फैचिंग मी अ ग्लास ऑफ वाटर, विल यू कॉल सारा, विल यू प्लीज कीप योर माउथ शट. आया याद? किसी ने बोला वुड यू प्लीज, वुड यू कीप योर माउथ शट प्लीज, वुड यू शट, कुड यू शट योर माउथ, कैन यू शट योर माउथ, वुड यू माइंड शटिंग योर माउथ. आपको बुरा ना लगे तो आप अपना मुंह बंद करेंगी? जी सर बिल्कुल, बहुत शुक्रिया. अगली बार समझ, चले एक असाइनमेंट का स्क्रीनशॉट और लीजिए. मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्वेश्चंस कैसे बनाऊं, इन क्वेश्चंस को आप लोग घर पे बनाएंगे और बनाकर रात सोने से पहले या सुबह उठने के बाद आप एक और स्क्रीनशॉट लीजिए. मैं उम्मीद करता हूं कि आज के सेशन से आपका जहन बहुत खुला होगा. लेक्चर आपको अच्छा लगा तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें, क्योंकि हमारा एक और चैनल मोनेटाइज होने जा रहा है इंशाल्लाह इस महीने. लेकिन डॉलर अभी तक हमने नहीं कमाए, लेकिन 3 चैनल अल्हम्दुलिल्लाह मोनेटाइज हो चुके हैं. आने वाली नस्लें खा लेंगी, हम तो काम मेहनत करते हैं बस. गेस द क्वेश्चन, 3 चैनल मोनेटाइज हो गए तो मैंने सोचा एक, अब 3 बच्चे मेरे, तीनों के नाम एक एक चैनल कर दूंगा. यही मेरी जायदाद है, ये मेरी विरासत है बेटा, ये लो. सो आफ्टर 10 ईयर्स आई थिंक दैट आई मे हैव मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स. और अभी आने वाले वक्तों में हमारी कुछ वीडियो लेक्चर्स भी आ रहे हैं, जिसमें आप हमें देख भी सकते होंगे. और मैं छोटे छोटे लेक्चर, जैसे आज जो मैंने पूरा 1 घंटे का लेक्चर रिकॉर्ड किया ना, इस 1 घंटे के लेक्चर को मैं 10 एपिसोड्स में रिकॉर्ड करने वाला हूँ. क्योंकि कुछ लोग बहुत स्लो लर्नर्स होते हैं, तो वो स्लो लर्नर्स के लिए बहुत फ्रूटफुल हो जाएगा. लेकिन अगर मैं कहता हूँ ना, मेरा 1 घंटे का जो सेशन होता है
वो अगर आप फिजिकल क्लासेस की बात करें तो ये फिजिकल क्लासेस के तकरीबन 6 लेक्चर्स हैं। लोग फिर भी मुझसे कहते हैं आप हमें 4 दिन पढ़ा लें, मैं 2 दिन पढ़ाता हूँ, इसका मतलब ये कि मैंने 5 दिन आपको फिजिकल क्लासेस के बराबर तकरीबन पढ़ा दिया। ये इतना कुछ आप एक फिजिकल क्लास के अंदर पढ़ ही नहीं सकते, पढ़ सकते हैं इतना डेटा आपके सामने लिखा हुआ आता है। ये अगर आप इस डेटा को कभी सोचेंगे, बोर्ड पे टीचर लिख रहा है तो टीचर तो सिर्फ फॉर्मूले लिखेगा और घंटी बज जाएगी। ठीक है बेटा, एक लेक्चर अभी बाकी है फाउंडेशन लेवल के ऊपर, मैंने और एक और भी ऐड कर दिया है आप लोगों के लिए। क्वेश्चन में WH वर्ड इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक आपका आ रहा है, और नेक्स्ट वीक के अंदर आपको एक और लेक्चर डिलीवर करने जा रहा हूँ, सब्जेक्ट एंड वर्ब एग्रीमेंट। इट्स गोना बी अनदर वेरी इंपॉर्टेंट सेशन। और एक और लेक्चर जो मैंने आज तक ऑनलाइन सेशंस में नहीं डिलीवर किया, मैं WH वर्ड्स के बाद आपको डायरेक्ट और इनडायरेक्ट क्वेश्चंस भी सिखाऊंगा। जैसे कभी दो क्वेश्चंस एक साथ नहीं बोले जाते, क्या तुम्हें पता है वो कहाँ रहती है? अब बच्चा जुमला बनाता है, डू यू नो वेयर डज शी लिव? तुम्हें पता है मैं कौन हूं? डू यू नो हु एम आई? जुमला गलत। डू यू नो हु आई एम? जानने के लिए इस तरह की क्वेश्चंस को हम कहते हैं इनडायरेक्ट क्वेश्चंस। तो इनडायरेक्ट क्वेश्चंस भी इंशाल्लाह सिखाएंगे, और मेरा इरादा है अगले सेशन के अंदर कि मैं आपको एक हल्का सा टच दे दूंगा क्वेश्चन टैग्स का, क्योंकि क्वेश्चंस के ऊपर बात चल रही है। तुम कल आओगी ना? आपको समझ आ रहा है ना? आज के लेक्चर अच्छा लगा ना आपको? ये जो आखिर में ना आता है, तो ये जो ना है ये जानने के लिए आप अगले हफ्ते मेरी क्लास, मेरा लेक्चर लेंगे ना? पक्की बात है ना? बस ये ना को जानने के लिए अपना जरूर आइएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। प्लीज ज्वाइन योर रेलेवेंट सेशंस विद अनदर लिंक। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।